तो हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप। देखो, ये एक बहुत ही बड़ा डायनासोर है और इसको हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं यहाँ से। और मैं आपको बहुत सारी चीज़ें आज दिखाने वाला हूँ जो हम ट्रांसफ़र करेंगे। ओके, तो हम ट्रैक्टर में रख दिया है और ट्रैक्टर वाले भैया चलाओ ट्रैक्टर को धीरे धीरे, नहीं तो डायनासोर भैया गिर जाएंगे। चलो चलो, चलते रहो, टिटी पे पे, चलो चलो। अरे भाई सीधे चलो, ये क्या है भाई, ये ड्राइविंग सही नहीं कर रहा है। हाँ, आ गया, रुको, स्टॉप कर दो। अब हम बच्चों ये जो डायनासोर है इसको दूसरे जो ट्रॉली है जहाँ पर हम शिफ्ट करने वाले हैं वहाँ पर ले जाएंगे। अभी हम इसके अंदर रख देते हैं। ओके, चलो हम अब दूसरी चीज़ लाते हैं बच्चों। दूसरा क्या आने वाला है। ओहो, ये एक छोटा सा प्यारा सा क्यूट हाथी है बच्चों। वाओ, कितना अच्छा है। इसको भी हम ले जाने वाले हैं। चलो भाई, आप भी चलो। अच्छा ट्रैक्टर वाले भैया चलते रहो आप। पे पे, चलो चलो, टिक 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 टिक। हम एक्चुअली इनको दूसरी जगह पर शिफ्ट कर रहे हैं। ओके, चलो, ए रोक दो भाई, रोक दो। और ये प्यारे क्यूट हाथी को हम दूसरे ट्रैक्टर ट्रॉली के अंदर शिफ्ट कर देंगे। और हम तीसरी चीज़ क्या लाने वाले हैं बताओ बच्चों। ओ भाई, ये एक बहुत ही खूबसूरत क्यूट सा गेंडा है। वाह, इसको भी रख देते हैं हम ट्रॉली में। चलो अब ट्रैक्टर वाले भैया को बोलते हैं चले जाएंगे। चलते रहे, टिक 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 टिक, पे पे पे। अरे भाई, हॉर्न तो दे दो। और ये कैसे चला रहा है भैया, हमारा गेंडा भाई गिर गया है। और चलो इसको खड़ा कर लेते हैं। और ये देखो क्यूट सा इसका दो ऊपर दो ये। अरे सींग कहाँ पर है भाई इसके। चलो नेक्स्ट चीज़ क्या आने वाली है, चलो फिर से चलते हैं। ओ भाई, ये एक छोटा सा शेर है। ओ, ये बहुत क्यूट लग रहा है। वाओ, इसको भी रख देते हैं ट्रॉली के अंदर। और चल भाई, तू भी चल अब। चलो चलो चलो, क्यों ट्यों ट्यों ट्यों, ये चल दिया है भाई। इसको लेकर चलते हैं। इनको हम ट्रांसफ़र करने वाले हैं एक जगह से दूसरी जगह पर। तो बहुत सारे क्यूट क्यूट और प्यारे प्यारे खिलौने और जानवर आने वाले हैं, एनिमल्स। आप देखेंगे क्या क्या एनिमल्स आने वाले हैं। ये हम इसको भी रख देते हैं ट्राली के अंदर। ओके, अब दूसरी चीज़ हम लेकर आएंगे। चलो जल्दी वापस चलो भाई। ओ, ये प्यारा सा टाइगर है रेड कलर का। वाओ बच्चों, जल्दी से इसको ट्रॉली में रख देते हैं और धीरे धीरे इसको लेकर चलते हैं, क्योंकि अगर ये गिर गया किसी को नुकसान पहुंचा देगा। ये बहुत ही खतरनाक होता है टाइगर। ओके, चलो, पे पे पे। हाँ, तो चलते रहो टाइगर। अभी हम इसको शिफ्ट कर देंगे। एक्चुअली हम बहुत सारे अभी एनिमल्स आपको दिखाएंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। हम इनको कहाँ पर शिफ्ट करने वाले हैं, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो प्यारे बच्चों। और नेक्स्ट वीडियो का वेट करो, मैं अपलोड करने वाला हूँ। और बहुत सारे एनिमल्स मैं आपको दिखाऊंगा जो आपने